नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे जिसका नाम है HP एस्पिरेंट्स जोन। तो दोस्तों आज बात करते हैं सेक्रेटरीट क्लर्क पोस्ट कोड 962 की। दोस्तों स्क्रीन पे देख सकते हैं आप नोटिफिकेशन। इसी मंथ के 21 अक्टूबर को रिटर्न टेस्ट का जो रिजल्ट है वो कमीशन के द्वारा डिक्लेयर किया गया है। और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नोटिफिकेशन की डेट है वो यहाँ पे गलत लिखी गई है। पिछले साल ही इन्होंने जो एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था 18 सितंबर को, उसका रिजल्ट इन्होंने पिछले साल ही निकाल दिया था 2021 में। तो दोस्तों अच्छी प्रेडिक्शन है। चलिए दोस्तों फिलहाल तो इस चीज को इग्नोर करते हैं, लेकिन दोस्तों अब बात करते हैं एक महीने के बाद जो रिजल्ट है वो कमीशन के द्वारा डिक्लेयर किया गया है। और दोस्तों जो नंबर ऑफ पोस्ट है यहाँ पे वो है 82 पोस्ट, जिसमें जनरल अनरिजर्व्ड की 31, जनरल ईडब्ल्यूएस के केस में 10 पोस्ट है, जनरल डब्ल्यूएफएफ के केस में एक पोस्ट है, ओबीसी अनरिजर्व के केस में 13, ओबीसी बीपीएल के केस में 3, एससी अनरिजर्व के केस में दोस्तों 16 पोस्ट है, एससी बीपीएल के केस में 3 पोस्ट है, एससी डब्ल्यूएफएफ के केस में दोस्तों एक पोस्ट है, एसटी अनरिजर्व के केस में दोस्तों यहाँ पे 3 पोस्ट है, एसटी बीपीएल के केस में दोस्तों यहाँ पे एक पोस्ट है। और दोस्तों ये एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था लास्ट मंथ, मतलब सितंबर 18 सितंबर को ये एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था। दोस्तों कंपटीशन अब बहुत ज़्यादा है, आप देख सकते हैं दिन ब दिन कंपटीशन बढ़ते जा रहा है। और दोस्तों जो नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स है या कह सकते हैं जो एस्पिरेंट्स जो इन एग्जाम के लिए फाइट करते हैं दोस्तों, उनकी संख्या यहाँ पे दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। जो भी अब अपकमिंग नंबर ऑफ पोस्ट कोड्स आएंगे या नंबर ऑफ पोस्टें आएगी, उसमें दोस्तों जो संख्या है वो बढ़ती हुई नजर आएगी। और दोस्तों जो मेजर यहाँ पे कारण है, जो पिछले जो वैकेंसीज है उनको दोस्तों अभी तक फिल नहीं किया गया है। कोई ना कोई उसमें जो एग्ज़ाम है वो लिटिगेशन में फंसते जा रहे हैं। उसके वजह से दोस्तों वही कैंडिडेट्स अगले वाले एग्जाम्स में फाइट कर रहे हैं, जिसके वजह से दोस्तों कंपटीशन का जो लेवल है वो बढ़ते हुए नजर आ रहा है। अगर दोस्तों पिछले जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिए जाते तो दोस्तों यहाँ पे कंपटीशन उतना देखने को नहीं मिलता और दोस्तों कट ऑफ में यहाँ पे कटौती जरूर देखने को मिलती। लेकिन दोस्तों अब जो कट ऑफ जो है वो दोस्तों बढ़ती हुई नजर आ रही है। कंपटीशन का लेवल अब बहुत हाई हो चुका है, क्योंकि सेम नंबर ऑफ कैंडिडेट्स या कह सकते हैं कि जो कैंडिडेट्स पिछले एग्जाम क्लियर किए हैं वही कैंडिडेट्स इन एग्जाम्स में भी फाइट कर रहे हैं और इसमें भी दोस्तों वो टॉप कर रहे हैं। तो दोस्तों कह सकते हैं पिछली वैकेंसीज इन्होंने फिल नहीं की है और दोस्तों अगले जो पोस्ट कोड है वो लगातार निकाले जा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि जो एप्लीकेशन रिसीव्ड की गई थी वो है मोर देन 1 लाख, जिसमें एडमिटेड जो प्रोविजनली एडमिटेड कैंडिडेट्स थे जिनकी एप्लीकेशन रिसीव की गई थी वो है 90,951, जिसमें दोस्तों जो रिटर्न टेस्ट में जो कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे वो है दोस्तों 57,710। दोस्तों कंपटीशन यहाँ पे इतने कैंडिडेट्स के बीच है और दोस्तों आपको पता ही है कि गर्ल्स कैंडिडेट्स के लिए कोई फीस नहीं है। उसके वजह से जो दोस्तों जो नंबर ऑफ एप्लीकेशन है वहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आप, संख्या इतनी ज़्यादा है, इट्स मोर देन 1 लाख। और दोस्तों यहाँ पे 33,241 कैंडिडेट्स एब्सेंट रहे थे। दोस्तों मुबारकबाद देना चाहूंगा जिनका सिलेक्शन 897 में आया है। जो नंबर है जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए गए हैं टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए, वो नंबर है दोस्तों 897। क्योंकि दोस्तों आपको बताइए कि जो टाइपिंग टेस्ट के लिए जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए जाते हैं वो दोस्तों 1:10 में यहाँ पे सिलेक्शन की जाती है। दोस्तों अब बात करते हैं जो टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे कंडक्ट होना है, बहुत जल्द कंडक्ट होने वाला है। दोस्तों कैंडिडेट्स को बहुत मेहनत करने की जरूरत है, जितनी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं उतनी कीजिए। दोस्तों एक सुनहरा मौका है यहाँ पे जॉब लेने का, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही है हिमाचल में गवर्नमेंट जॉब क्लियर करना या गवर्नमेंट सिलेक्शन लेनी इतना टफ हो गया है। जो कैंडिडेट्स जिन्होंने 2 या 3 साल पहले एग्ज़ाम दिया था, कुछ एग्ज़ाम ऐसे हैं जिसमें अभी तक दोस्तों फाइनल रिजल्ट भी नहीं आया है। वो कैंडिडेट्स अभी भी मेंटल हरासमेंट से गुजर रहे हैं। लेकिन दोस्तों जैसे कि ये प्रोसेस देख सकते हैं, 1 महीने बाद यहाँ पर रिजल्ट डिक्लेयर किया है। और दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो भी कैंडिडेट्स ये वीडियो देख रहे हैं, लिटिगेशन में इस वैकेंसीज या कह सकते हैं ये जो पोस्ट कोड है इसे
लिटिगेशन में ना फंसाए, क्योंकि आपके साथ साथ आपका ऐसा करने से बहुत सारे कैंडिडेट्स सफ़र कर रहे होते हैं जिन्होंने इतने साल से मेहनत की है और दोस्तों इन एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर किया है। तो दोस्तों कोई भी भर्ती यहाँ पे केस में ना फंसाए, यही रिक्वेस्ट मैं कैंडिडेट से करना चाहूँगा। जैसे आप कह सकते हैं जो आईटी के जो एग्ज़ाम है अभी तक दोस्तों उनमें फाइनल निर्णय नहीं आया है, और दोस्तों ये कारण है जो ओवर दिमाग यहाँ पे कैंडिडेट्स यूज़ करते हैं। 3-4 महीने मेहनत करने के बाद उनका जो स्कोर है वो बिल्कुल कह सकते हैं कि पॉइंट में होता है, तो वो एक कोशिश करते हैं कि लिटिगेशन में इसे फंसा के हमारी सिलेक्शन यहाँ पे हो सकती है। जैसे कि कह सकते हैं जो आई पोस्ट कोड 817 में देख सकते हैं वैकेंसीज कम हुई थी, जो लिटिगेशन फ्री पोस्ट थी दोस्तों उन्हें अलग किया था। उसके बाद भी दोस्तों जो कैंडिडेट्स है जिनका जो स्कोर है वो बॉर्डर पे था, कह सकते हैं कि जैसे जनरल अनरिजर्व्ड के केस में मैं उदाहरण के तौर पे ले लूँ तो जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स 48 to 50 मार्क्स बन रहे हैं, उनको लगता है कि 1300 जो पोस्ट थी उसमें उनका सिलेक्शन नहीं होगा। और दोस्तों ऐसी अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं आती, इतनी वैकेंसी सरकार नहीं निकालती और आगे कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है। तो दोस्तों उन्होंने भी कह सकते हैं कि एक तरीके का मेंटल हरासमेंट उन कैंडिडेट्स के लिए जरूर दिया है जिन्होंने काफ़ी मेहनत करके यहाँ पे 55 प्लस स्कोर किया होगा या 60 प्लस स्कोर किया होगा। तो दोस्तों ऐसा ना कीजिए, कोई भी भर्ती लिटिगेशन में ना फंसाए। इससे क्या होता है कि जो कैंडिडेट्स बहुत मेहनत करते हैं, जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ही वीक है, इतनी मेहनत करने के बाद कोई एग्ज़ाम निकलता है और उसके बाद दोस्तों वो भर्ती लिटिगेशन में फंस जाती है, तो दोस्तों उनके दिल पे क्या बीतती होगी आप सोच सकते हो। तो दोस्तों ऐसे काम ना कीजिए। जिनका सिलेक्शन जो जिनका स्कोर अच्छा है दोस्तों उनके लिए बहुत ही कह सकते हैं कि दुख की बात होती है जब ऐसी चीज़ें लाइफ में उनके साथ होती है। तो दोस्तों बात करते हैं अब पोस्ट कोड 962 की। यहाँ पे दोस्तों जो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा वो एचपी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के प्रीमाइसिस में किया जाएगा। और दोस्तों जो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करा जाएगा वो नेक्स्ट मंथ के 1 से 5 तारीख तक, कह सकते हैं कि 1 to 5 नवंबर को दोस्तों जो टाइपिंग टेस्ट है वो कमीशन के द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। तो दोस्तों मेहनत कीजिए, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जिनका स्कोर अच्छा है वो इसमें फाइनल सिलेक्शन ले। और दोस्तों अब बात करते हैं कि कैटेगरी वाइज जो कट ऑफ है पोस्ट कोड 962 के लिए वो क्या रही थी। दोस्तों इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी दोस्तों, कह सकते हैं कि एग्जैक्ट प्रेडिक्शन वहां पे मैंने किया था। प्रत्येक कैटेगरी के केस में 1 नंबर का डिफरेंस कह सकते हैं, लेकिन जो टाइपिंग टेस्ट के लिए जो मैंने प्रेडिक्ट किया था जो कट ऑफ रहने वाला है दोस्तों वैसा ही देखने को अभी मिला है। तो दोस्तों जनरल अनरिजर्व्ड के केस में जो अभी तक हमने रिस्पॉन्सेज कलेक्ट किया है या डाटा कलेक्ट किया है उसमें दोस्तों जनरल अनरिजर्व्ड में जिस कैंडिडेट का स्कोर 71 बना है दोस्तों वो टाइपिंग टेस्ट के लिए सिलेक्ट हुआ है। ईडब्ल्यूएस के केस में दोस्तों 69 जिस कैंडिडेट ने स्कोर किया है उसका दोस्तों सिलेक्शन हुआ है टाइपिंग टेस्ट के लिए। एससी अनरिजर्व्ड के केस में दोस्तों 66 जिस कैंडिडेट के मार्क्स बने हैं उसका दोस्तों जो रोल नंबर है वो शॉर्टलिस्ट हुआ है टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए। एसटी अनरिजर्व्ड के केस में दोस्तों 68 वाला कैंडिडेट सिलेक्ट हुआ है टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए। ओबीसी अनरिजर्व्ड के केस में दोस्तों 68 वाला जो कैंडिडेट है जो हमने जो मिनिमम स्कोर कलेक्ट किया है उसका दोस्तों सिलेक्शन हुआ है टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए। तो दोस्तों ये जो कट ऑफ है, इससे पहले मैंने एक टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए जो सिलेक्शन के लिए जो कट ऑफ प्रेडिक्शन किया था उसमें दोस्तों जैसे कि मैंने वहाँ पे प्रेडिक्ट किया था कि जनरल अनरिजर्व्ड के केस में जो टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए जो कट ऑफ रहने वाला है वो 70 या 71, मैंने लिखा था वहाँ पे 70 प्लस। जो भी कैंडिडेट 70 प्लस वाले हैं उन कैंडिडेट्स का जो सिलेक्शन है वो टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए जरूर होगा। और दोस्तों यहाँ पे 1 नंबर का यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिला है और जो मेरा जो प्रेडिक्शन रहा है वो एग्जैक्ट रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं कि फाइनल सिलेक्शन के लिए क्या कट ऑफ रहने वाला है। और दोस्तों जो बाकी कैटेगरीज है उनके केस में दोस्तों हमें रिस्पॉन्सेज नहीं मिले हैं। अगर इन जो अदर कैटेगरीज है उनमें से कोई भी कैंडिडेट ये वीडियो देख रहा है वो अपने मार्क्स कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।
और दोस्तों जो ये अभी मैंने टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए जो कट ऑफ बताई है, अगर इससे कम किसी कैंडिडेट के मार्क्स बन रहे हैं और दोस्तों उनका जो रोल नंबर है वो टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए आया है, तो दोस्तों अपना स्कोर वहां पे जरूर कमेंट करें, ताकि अदर कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे समझने में आसानी होगी कि फाइनल कट ऑफ क्या रह सकता है इस पोस्ट कोड के केस में। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ये जो रिस्पॉन्सेज आया है उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे फाइनल कट ऑफ प्रेडिक्ट किया है। इसके इर्द गिर्द दोस्तों फाइनल कट ऑफ जरूर रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज भी मैंने यहाँ पे दिमाग में रख के ये फाइनल कट ऑफ बनाई है। तो दोस्तों जनरल अनरिजर्व के केस में जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स 78 प्लस बन रहे हैं दोस्तों, उनके फाइनल सिलेक्शन लेने के चांसेस यहाँ पे बहुत ज्यादा बन रहे हैं। ओबीसी अनरिजर्व के केस में दोस्तों जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स 75 प्लस बन रहे हैं, वो कैंडिडेट्स दोस्तों सेलेक्ट हो सकते हैं यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन के लिए। एससी अनरिजर्व के केस में दोस्तों बात करते हैं जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स यहाँ पे 73 प्लस बन रहे हैं दोस्तों, उनका जो सिलेक्शन है वो फाइनल लिस्ट में जरूर हो सकता है। एसटी अनरिजर्व के केस में दोस्तों जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स 74 प्लस बन रहे हैं दोस्तों, उनके चांसेस यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन लेने के जरूर है। जनरल ईडब्ल्यूएस के केस में दोस्तों जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स 75 प्लस बन रहे हैं, वो दोस्तों एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उनका जो फाइनल सिलेक्शन है वो इस पोस्ट कोड में जरूर हो सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।